झारखंड के बोकारो रेलवे स्टेशन से 87 लड़के और रांची स्टेशन से 21 बच्चों को संदिग्ध तस्करों की चंगुल से छुड़ाया गया। खबरों की माने तो बोकारो में बच्चों को केरल जाने वाली ट्रेन से छुड़ाया गया। वहीं उसी ट्रेन की दूसरे कोच में यात्रा कर रहे बच्चों को रांची रेलवे स्टेशन से छुड़ाने में सफलता मिली। हम आपको बता दें, 5 जुलाई को भी मुजफ्फरपुर बांद्रा अवध एक्सप्रेस से 26 नाबालिग लड़कियां मुक्त कराई गई थी। वहीं उनके बारे में एक यात्री ने प्रशासन को सूचना दी थी।